हेलो गाइस, मैं आ चुका हूँ न्यू वीडियो लेकर। फर्स्ट वीडियो तो अपलोड हो चुका है, आप लोग देख चुके हो फर्स्ट वीडियो। तो आज जा रहा हूँ सेकेंड वीडियो बनाने के लिए। अरे देखो कत सुंदर हावा दिच्छे, ওয়েদারটা দেখো বাইরের। चलो বাইরে দিয়ে घूरे আসা যাক। तो कोलकाता पे एक दुर्गा पूजा का फेस्टिवल चल रहा था, तो इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पाया। तो डोमिनोर पे मैं फेस्टिवल का अंदर डोमिनोर पे मैं दो चीज़ इंस्टॉल किया, तो अब लोग दिखाऊंगा आपको। तो क्या है वो, मैं अभी निकलूँगा। एक दोस्त का कल नाइट पे थोड़ा गिर गया था और एक छोटा सा एक्सीडेंट हो चुका था, तो उसको देख मिलने जा रहा हूँ मैं। कल नाइट पे मैं नहीं जा पाया, तो अभी जाऊँगा। और आप लोग का तो सपोर्ट आप लोग कर रहा है और करोगे, बहुत सपोर्ट चाहिए भाई। तो वीडियो देखना, पूरा वीडियो देखना और लाइक सब्सक्राइब शेयर कर देना प्लीज़ मेरे लिए। चलो भाई वीडियो पे आते हैं। गाइज़, जो मैंने बोला था आपको दिखाऊंगा। देखो मैं बाइक पे दो चीज़ इंस्टॉल किया, एक है विंडशील्ड, एक है एग्जॉस्ट। एसी का एग्जॉस्ट है, विंडशील्ड डोमिनोर का। आप देख रहे हो बाइक का लुक, देखो भाई बाइक का लुक चेंज हो गया है अभी। वेदर भी बहुत अच्छा है, बहुत। तो मैं अच्छा से आप लोग को दिखा देता हूँ ये बैक कैमरा करके, कैसा लग रहा है आप देखना और कमेंट पे मुझे बताना। भाई आप देख सकते हो पूरा गाड़ी का लुक चेंज हो गया है। आप देख लो भाई, ये तो देखो थोड़ा। भाई कैसा लग रहा है मुझे कमेंट पे ज़रूर बताना, ठीक है। अभी मैं आपको इसका साउंड सुनाने जा रहा हूँ। बहुत बहुत ही इधर में सब लोग मुझे। तो भाई गाड़ी स्टार्ट कर दिया मैंने और चलो भाई वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज के जावा जाक, लेट्स गो गाइस। आवाज़টা শোনো। कहाँ से आ गया भाई। दिल्ली आने से तो प्रॉब्लम हो जाएगा। भाई ये डोमिनोर तो सुपर बाइक नहीं है, लेकिन सुपर बाइक का तरह पूरा एक अमेज आता है चलाने में। मार दिया तो अच्छा है, इंडिकेटर मार दिया, नहीं तो बहुत आदमी है। भाई लग रहा है अब लोगों का पास साउंड जा रहा है नहीं जा
साउंड अच्छा सा नहीं आ रहा है तो मुझे कमेंट पे ज़रूर बताना भाई। मैं ट्राई करूँगा साउंड अच्छा करने के लिए। भाई पेट्रोल भी नहीं है, अभी जाना है। भाई दूर जाना है अभी बहुत। दुर्गा पूजा का इधर देखो अभी भी फेस्टिवल चल रहा है। चलो भाई बहुत टाइम नहीं है भाई मेरा पास, इसलिए जल्दी जाना पड़ेगा मुझे। मेन रोड आ गया मैंने हम लोग। चलो भाई देखो वीडियो में नहीं डाल सकता, बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा वीडियो। ये थोड़ा भाई इतना काम रोड बंद कर दो। ऐसे भी जो बारिश हो रहा था कलकत्ता पे, तो वो उसका वजह से बहुत छोटे छोटे लड़का लड़की भाई बहन जैसा सब बहुत जो सब लोग का साथ बहुत ख़राब हुआ। तो नहीं करना चाहिए ऐसा। चलो भाई हम तो आ गया वो दोस्त का घर में, तो अभी थोड़ा देर बाद आ रहा हूँ फिर से जाना है उसका बाद। चलो भाई जाते हैं, काम हो गया बहुत। सुबह भी शाम हो गया, देखो अंधेरा होने जा रहा है, तो मुझे जाना है और काम करना है, जल्दी से घर में लौटना है और वीडियो करना है, एडिटिंग करना है और फट से फट चलो भाई फट से जाना है और কোথায়
একটু ব্লগ করতে বেরোলাম, হ্যাঁ? শ্বশুর বাড়ি যাচ্ছি, একটু ব্লগ করতে বেরোলাম। কোথায় যাচ্ছি? কেন? চলো যাও, চলো एक दोस्त का